है हलो प्रेंट गुड़ मॉर्निंग बिल्कुल मॉर्निंग का टाइम है तो अभी ज़स्ट बैर नहां आके आगे पुज़ो जकन के तो आज में चाय पीने चारी तो मैंने सोचा आज की चाय और व्रेक फर्स्ट आप लोग शाद शेयर किया जाए क्योंकि काफी दिनों से मै वीडियो को पूरा देखिएगा और चैनल पर नहीं होता चैनल को सब्सक्राइब कीजिए गा लाइक कीजिए तो अभी मैंने निकाल नहीन चाय और आज पर फ़स्ट में लौकी की सब्ची और पराथा तो बस रात में बनाए थे लोग की सब्ची तो यही रखी थी तो बस क्योंकि मेरा ना मॉर्णिंग में जिसे ब्रस रस करने न कुछ न कुछ खाने की आदत है बीना खाली मेरे कर चाय नहीं हजम लोती तो बस ऐसे ही मैं कर लिती हूं तो या पे सब्जी थोड़ी सी बच्ची थी क्योंकि जादा नहीं थी बाबो को दे दिया था और लंज में गरम करके थोड़ी सी बच्ची तो मैं खा लेती हूं उसके बाद फिर दो पहन में देखती हैं क्या बनता है क्या नहीं वो तो आप लोग शाइर किया भी जाएगा तो आज अजवाइन खाने से होता है कि सर्दी खासी नहीं लगती बच्चों को खास करके तो बच्चों के लिए बना रहे थे फिर बड़ों के लिए भी इसी तरह से बन गया तो आई होप आप लोग बने रहेएगा चैनल पे और फ्लीज फ्लीज मुझे सपोर्ट किजिए का बहु ठंडी क्योंकि चाय काफी टाइम पहले बन गए थी छे बजे मैंने बनाया था उसके बाद फिर बच्चों को तयार करना और उनको रेडी करना उनको नास्ता कराना उसके बाद यूनिफार्म पैनाना फिर ब्लंच पैक करना बोटल पानी आप समझ सकते हो अगर बच्चा स्कूल जाता है मॉनिंग में उसके बाद दो बच्चे और भी साथ में कितना मुश्किल होता है एड़िस्ट करना लेकिन क्या करें एक मा को करना पड़ता है सब कुछ तो बस यही अपना भी हाल है सुबह सुबह भागा दोड़ी में मेरा चाय पीती पीती टाइम हो जाता ह है तब फिर मैं कहीं जाके चाय पीती हूं और चाय मेरी छे बजे बन जाती है थर्मस में रखो फिर भी ठंडी हो जाती है लेकिन हम दुबारा से नहीं गरम की क्योंकि आज हमारे घर पी गैस नहीं है गैस खतम हो गया था तो इसलिए देखते हैं आज बूले हैं होम डिलि लिए उम्मीद करती हूं आप लोग भी अपनी चाय वेपी के प्रेस हो गए होंगे क्योंकि वीडियो थोड़ा लेट जाएगा चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लिजिएगा लाइक कर दीजिएगा में लाइकन प्रेस कर लिजिएगा ताकि जो भी मैं वीडियो ड झाल कर दीजिए लाइकल लाइकल झाल कर सúde时候 हुईगा गभाम हो थोड़ां में प्रेफ प्रेस कर दो छो खो भाइकल आपस ता कर दो कि अचो हो घचाना प्रेसि घच कर दोकत आएगा लाग अथरे लाइकल đến topping टांभणीयों प्रेस कर दो घंजल बास कर दो भी सक्थी